और ये देखिए ये स्पिन नहीं हो रहा है। और मशीन के जो है कई ऐसे पार्ट रहते हैं जहाँ पर ये मोटा वाला ब्रश नहीं पहुँचता है। तो ये देखिए इसमें बीपिंग साउंड प्रॉब्लम होती है। तो हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स करते एक नई वीडियो की शुरुआत। आज की वीडियो होने वाली बहुत ही ज़्यादा स्पेशल। अगर आपके पास भी है LG वॉशिंग मशीन का ये वाला मॉडल, तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। तो चलिए दिखाती हूँ मैं मेरे पास कौन सा मॉडल है। पास है LG का ये वाला मॉडल, और मैं आपको एक बार जूम करके अच्छे से दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड्स इस वॉशिंग मशीन को जो है 8 साल हो गए हैं मेरे पास, बट जो भी प्रॉब्लम आई मैं आपको वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो करती हूँ मैं वॉशिंग मशीन को स्टार्ट। तो देखिए आप भी देखिए मैंने ये स्पिन पे लगा दिया है, और इसमें जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, अब ये स्टार्ट होगा और इसमें बीपिंग साउंड प्रॉब्लम होती है। तो चलिए दिखाती हूँ मैं आपको। ये कर दी मैंने स्टार्ट, और ये देखिए इस पे ना ये पुरानी हो गई है तो जंग भी लग गया। और ये देखिए स्पिन पे लगा दिया है और कपड़ों को ये ड्राई नहीं कर रहा है। इसी तरह की जो है बीप बीप की आवाज़ कर रहा है बार बार। तो क्यों ये मशीन जो है इस तरह की आवाज़ कर रही है, तो चलिए बताती हूँ मैं आपको। इसकी जो लिड रहती है इसमें जो है एक लगा रहता है मैग्नेट यहाँ पर, जो कि मेरी मशीन का ख़राब हो गया है, पूरा सड़ गया था। और ये मैग्नेट जो है एक सेंसर का काम करता है इसमें। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये है मेरे पास एक मैग्नेट, इसमें भी हल्का सा जो है जंग लग गया है फिर से, बट ये अभी भी काम कर रहा है अच्छे से। और ये देखिए अब ये देखिए ये जो है स्पिन, मतलब ये ड्रायर करने लग जाएगा कपड़ों को। कपड़े तो नहीं है बट मैं आपको ऐसे दिखा रही हूँ। और ये देखिए अब अगर मैं ये मैग्नेट जो हूँ फिर से हटा देती हूँ, ठीक है, ये देखिए आप, तो फिर से इसका यही साउंड स्टार्ट, इसको रोक देती हूँ मैं। तो फ्रेंड जिस टाइम जो है इस मशीन में ये बीपिंग साउंड प्रॉब्लम हो रही थी, तो उस टाइम जो है मैंने कस्टमर केयर में कॉल करी, तो इस प्रॉब्लम बताई कि ये चीज़ हो रही है। बट उन्होंने जो है मुझे जो इसका चार्ज बताया कि इसमें सिर्फ एक मैग्नेट लगना था, जो मैंने अभी आपको दिखाया। तो उन्होंने सिर्फ इस मैग्नेट का चार्ज जो है 1000 रुपये बोले, बट इसका सोल्यूशन हमने खुद से ही निकाल दिया था, जो कि अभी आपको मैं दिखा ही रही हूँ। और तो मैं दिखाती हूँ कि इसको आपको सॉल्व कैसे करना है। मैंने जो है ये वाला मैग्नेट, हस्बैंड बोल रहे हैं कि 50 का था, और तो ये छोटू सा मैग्नेट जो है मेरी इस मशीन की जो है इस प्रॉब्लम को इसने जो है पूरा सॉल्व कर दिया है। और पूरा 6 महीने से ज़्यादा हो गया, अभी भी यूज़ हो रहा है, मतलब काम कर रही है मशीन सही से। तो इसका सोल्यूशन जो है वो ये है कि ये मैग्नेट जो है आपको यहाँ पर जो है टेप से भी कर सकते हो यहाँ पर, क्योंकि इसका साइज जो है छोटा है। और ये जो इसकी जगह है, मतलब यहाँ पर लगता है ये वैसे, बट यहाँ पर ये पूरा फिक्स नहीं बैठ रहा है, तो ये बार बार निकल जा रहा था। तो इसलिए जो है मैं फ़िलहाल जो सेलो टेप से यहाँ पर सेलो टेप से चिपका देती हूँ। अभी मैंने ये साफ़ नहीं करा है, साफ़ हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। तो फ़िलहाल मैंने यहाँ पर रखा हुआ है। तो ये तो हो गया बीपिंग साउंड प्रॉब्लम का सल्यूशन। तो फ्रेंड्स इसके लिए आप कोई सा भी टेप ले सकते हो, बट मैंने ये वाला लिया है, ये जो ट्रांसपेरेंट वाला ये टेप होता है। तो ये लेके जो है अब मैं इसको यहाँ पर लगा दूंगी। और ये देखिए मशीन अपना काम करने लग गई है। तो फ्रेंड्स बीपिंग साउंड प्रॉब्लम तो चलो सॉल्व हो गई, बट एक इसमें जो है सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम होती है, कपड़े जो है गंदे भी रह जाते हैं, कभी कभी बारीक सी धूल चिपक जाती है। और तो मशीन का आप अगर ये ड्रम देखोगे तो बिल्कुल क्लीन दिख रहा होगा, अभी आपको बिल्कुल क्लीन दिखता है हमें। बट इसमें जो है अगर हम इसके और पार्ट ओपन करके देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा गंदगी जमी रहती है। मैं जो हूँ इसकी क्लीनिंग का काम रहता है, मैं हर 2 महीने बाद इसकी डीप क्लीनिंग करती हूँ, बट अभी मैंने कुछ टाइम से नहीं करी, मतलब करीबन 3-4 महीने हो गए। तो आज देखती हूँ मैं कि इसमें कितनी ज़्यादा गंदगी जम रखी है। ये एक कैप रहती है, और ये यहाँ से ये मैं ओपन करती रहती हूँ, तो शायद सही से नहीं लग रखा है इस बार। ये देखिए ये आराम से खुल जाता है। जो ये वाला पार्ट है यहाँ पर, कोई नुकीली सी चीज़ इस पर फंसा के ये ओपन इस तरह से हो जाता है, ठीक है। अब देखिए आप यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा गंदा हो रखा है,
ये देखिए किस तरह से जो है इस पे पूरी लेयर बनी हुई है, बहुत ज़्यादा गंदा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है नीचे एक नेट लगा रहता है, तो वो नेट भी अभी हमने ओपन करना है। पहले मैं यहाँ पर पानी डाल के इसको क्लीन कर देती हूँ थोड़ा। तो फ्रेंड्स इसके बाद जो है यहाँ पर रहता है एक नेट, ये देखिए आप यहाँ पर एक नेट है, इसको आपने ओपन करना है। ये देखिए अगर आप जो है बहुत टाइम बाद खोल रहे हो अपनी मशीन, मतलब ये नेट, तो ये बहुत मतलब थोड़ा टफ हो जाता है खोलना, बट मैं इसको ओपन करती रहती हूँ तो नॉर्मली जो है ये खुल गया है। इसको आप नेट को जब घुमाते हो तो ये जो ये ड्रम का ये पार्ट रहता है, तो इसको आप हल्के हाथों से ऊपर की तरफ यहाँ से पकड़ के खींचिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए, और अब देखिए आप मशीन की अंदर की हालत कितना ज़्यादा गंदा रहता है। इसमें देखिए आप बहुत ही मोटी परत जम रखी होगी, क्योंकि मैंने काफ़ी टाइम से साफ़ नहीं करी। तो ये जो धूल रहती है ये हमारे कपड़ों पे चिपक जाती है, जिस वजह से जो है कपड़े ख़राब हो जाते हैं। तो ये आपको टाइम टू टाइम साफ़ करना चाहिए, और बहुत ही इजी है खोलने के लिए, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलिए करते हैं इसकी क्लीनिंग स्टार्ट। तो फ्रेंड्स इसको क्लीन करने के लिए लेती हूँ मैं अपना एक पुराना सा टूथ ब्रश, और जिससे जो अच्छी तरह से जो है साफ़ हो जाता है, हर छोटी छोटी जगह पे जो है ब्रश से क्लीन हो जाता है। और आप देखिए नॉर्मली जो है बिल्कुल निकल जाता है इससे, जो भी इसमें गंदी मैल जमी हुई रहती है तो पूरा निकल जाता है। और मैं पिछले जो है 2 साल से इस तरह से घर पे ही वॉशिंग मशीन को क्लीन करती हूँ। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी क्लीन हो गया है, बट अगर फिर भी क्लीन नहीं होता है तो आप टॉयलेट में यूज़ होने वाला जो हार्पिक रहता है उसको डालिए और आधा घंटा 1 घंटा तक ऐसे ही छोड़ दीजिए। और अब आ गई है ड्रम की बारी, तो अब इसको भी मैं अच्छे से क्लीन करती हूँ। और देखिए कितनी ज़्यादा गंदगी जमी रहती है, और जो कि हम सोचते भी नहीं है कि ड्रम गंदा होगा, बट ये सारी धूल जो है हमारे कपड़ों पे चिपकती रहती है, फिर वापस से इस पर बैठ जाती है। तो फ्रेंड्स अभी तो इसका ड्रायर में मैग्नेट वाली दिक्कत बताई मैंने आपको, बट अगर कभी जो है बाय चांस आपके मशीन का मैग्नेट ठीक रहता है फिर भी ड्रायर नहीं होता है, तो आप इस तरह से मशीन को खोल के आप एक बार चेक करिए, क्योंकि कभी होता है कि उसमें जो है कॉइन्स वगैरह फंसे रहते हैं, कि कॉइन्स बहुत फंसते हैं, तो इस वजह से जो है मशीन ड्राई नहीं करती है। तो फ्रेंड जिस पाउडर की मैं बात कर रही थी उस पाउडर का नाम है स्किल गो नाम से आता है, और ये ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हो आप इसे। और मैंने जो है एक बार बहुत पहले मंगवाया था, बट उससे जो है कोई भी क्लीनिंग नहीं लगी मुझे सही से। एक डीप क्लीनिंग जो होती है तो वो क्लीनिंग नहीं हुई उससे। फिर उसके बाद ही जो मैंने मशीन पहली बार ओपन करी थी, तो फ्रेंड्स काफ़ी क्लीन हो गया, बट इसको और डीप क्लीन करने के लिए जो है अब करूँगी मैं इसमें हार्पिक का यूज़। और तो फ्रेंड्स देहरादून में जो है बहुत ही ज़्यादा जो है चूने वाला पानी रहता है, जिसे हम लाइम वाटर भी कहते हैं, तो इससे जो है बहुत ज़्यादा परत सी बन जाती है, तो जिस वजह से जो है और ज़्यादा, क्योंकि अगर हम यहाँ पर नॉर्मल जो है किसी बर्तन पे अगर पानी भी गर्म करते हैं तो पूरी एक लेयर सी बन जाती है, तो वो वाली प्रॉब्लम है यहाँ पर ज़्यादा। तो फ्रेंड्स ये देखिए आप ड्रम ना काफ़ी क्लीन हो गया है, और जो नहीं हुआ है वो आप समझ ही सकते हो कि काफ़ी पुरानी मशीन है तो क्यों नहीं हुआ होगा। तो साथ में ये भी हो गया पूरा क्लीन, और वॉश भी कर दिया मैंने इसको। तो फ्रेंड्स जब भी आप जो है इसको भी लगा रहे हैं हम, तो ये नेट टाइट कर दीजिए, उसके बाद ही इसमें पानी फिल करना है। तो फ्रेंड्स मशीन क्लीन करने के बाद जो है जब आप दोबारा से स्टार्ट करते हो तो आप सबसे पहले जो है इसमें फुल लेवल का पानी भर के जो है इसको आप कम से कम जो है 2 बार तो खाली मशीन बस ऐसे ही चलानी है। तो इस तरह से क्लीन करिए मशीन को। तो फ्रेंड्स साफ होने के बाद जो है मैं कर देती हूँ इस नेट को टाइट। और ये नेट जो है जब आप मशीन को खोलते हैं तो उस टाइम ये नेट जो है अलग निकल जाता है, तो आप इसे अलग ही निकाल दीजिए, क्योंकि अगर नेट कहीं खो गया तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। और ये देखिए ये है इसकी कैप, तो ये कर दी मैंने यहाँ पर दोबारा से फिक्स। तो फ्रेंड्स वैसे मैं अपने चैनल पे डेली ब्लॉग ही अपलोड करती हूँ, बट अगर कोई काम की जो टिप्स रहती है तो वो भी हमें शेयर करनी चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें जो है काफ़ी लोगों के लिए हेल्पफुल हो जाती है, क्योंकि हम इन छोटी छोटी चीज़ों के लिए जो है बाहर से कस्टमर केयर से बुलाते हैं। तो मुझे ये लगता है कि जो चीज़ हम खुद कर पाते हैं घर पे तो हमें खुद ही कर लेनी चाहिए। और एक बहुत ही ईजी चीज़ है, इसमें कोई ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत भी नहीं है। तो हम गए थे ऋषिकेश, जैसे कि आपने इससे पहले वाली वीडियो में देखे, तो हम आ गए वहाँ से घर, और वहाँ से आते टाइम का मैंने ब्लॉग अपलोड नहीं करा है, वो कल तक अपलोड कर दूँगी।
तो फिलहाल आप इस वीडियो को एंजॉय कीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और साथ में लाइक करते हो आप बट कमेंट्स नहीं करते हो, तो प्लीज़ लाइक के साथ साथ जो है कमेंट्स भी किया कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, करते हुए इस वीडियो को यहीं पर एंड, मिलती जल्दी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए ओके, बाय बाय।